दोस्तों आप मेरे पास ये एक रोजिन का डब्बा आप देख पा रहे होंगे। ये रोजिन इसका मल्टीपल इसका काम होता है फ्रेंड्स। इसका काम सॉर्टिंग निकालने के लिए भी किया जाता है या फिर अगर आप सोल्डिंग कर रहे हैं और इसका यूज़ अगर आप करते हैं थोड़ा-सा भी अगर इसका यूज़ आप कर रहे हैं वायर में अगर थोड़ा-सा भी इसको डालते हैं, तो इससे जो सोल्डिंग की पकड़ होती है बहुत ही ज़्यादा मजबूत होती है फ्रेंड्स। आप फ्लक्स के जगह पे भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इससे पकड़ काफ़ी अच्छी होती है।